संत कबीर नगर में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र पर पहुंचे एडीजी ट्रेनिंग बीडी पालसन। एसपी संत कबीर नगर संदीप मीना ने की आगवानी। पुलिस लाइन में प्रशिक्षु आरक्षियों से एडीजी बीडी पालसन ने की बातचीत। एडीजी ट्रेनिंग बीडी पालसन ने बैरक, क्लासरूम, मेस और अन्य सुविधाओं का भी लिया जायजा। देखिए ब्रज दर्पण न्यूज नेटवर्क पर।